दोस्तों, क्या आपके एग्जॉस्ट फैन से अजीब आवाज़ आ रही है, या ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा है, या ग्राइंडिंग साउंड हो रही है, या फिर हमिंग की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं? तो चिंता ना करें। आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ इसके रीज़न और सॉल्यूशन। तो देखिए, अक्सर किचन या बाथरूम में जो एग्जॉस्ट लगे हुए होते हैं उनमें धूल मिट्टी या ग्रीस जम जाता है, जिसकी वजह से वो खड़ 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 की आवाज़ करने लगता है, या चूँ चूँ की आवाज़ करने लगता है, या फिर घिसने की सी आवाज़ें करने लगता है। तो इस कंडीशन में आज हमारे पास एक ऐसा सॉल्यूशन है जिसकी वजह से ना तो इसके बुश बदलने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही इसके शाफ्ट बदलने की ज़रूरत पड़ेगी। तो बिना किसी खर्चे के आज हम इसको रिपेयर करने वाले हैं, यानी ठीक करने वाले हैं, और इसकी जो आवाज़ है वो बिल्कुल बंद करने वाले हैं और सही करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले इसकी आवाज़ सुन लेते हैं और देख लेते हैं कि इसमें किस तरह की आवाज़ें आ रही है। तो यहाँ देखिए, इसमें किस तरह की आवाज़ आ रही है ये हमने सुन भी लिया है और देख भी लिया है। तो इसका क्या कारण है, यानी इसकी क्या वजह है और इसको कैसे ठीक किया जाता है, ये हम इस वीडियो में जानेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमें इसके जो यहाँ से 4 बोर्ड लगे हुए होते हैं, देखिए ये वाले यहाँ पर, इनको खोलना होता है, और उसको खोलने के बाद इसकी जो ये मोटर लगी हुई है ऊपर, ये बाहर निकालनी होती है। तो चलिए, सबसे पहले इसके चारों बोल्ट को खोल लेते हैं और इसकी जो ये मोटर है ये बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए, चारों बोल्ट खोलने के बाद मैंने ये इसकी मोटर निकाल ली है, और ये जो मोटर है देखिए ये इस तरह से यहाँ पर लगी हुई थी, देखिए इस तरह से। अब जैसे इसके चारों बोल्ट खोल लिए गए हैं तो ये ओपन हो जाती है और ये बिल्कुल अलग हो जाती है। अब देखिए, ये इसका एक इसमें स्क्रू लगा हुआ होता है, इसको खोला जाता है। उसके बाद यहाँ से देखिए ये 4 जो इसमें स्टड लगे हुए होते हैं, देखिए ये वाले, इनको भी खोला जाता है, और उसकी जो मोटर है ये बिल्कुल ओपन की जाती है। तो चलिए, सबसे पहले इसका जो पीछे वाला एक स्क्रू है, देखिए इसको निकालेंगे यहाँ से। यानी ये इसका जो कवर है ये बाहर बाहर वाला, ये पीछे वाला, इसको रोकने के लिए यहाँ पर एक ये स्क्रू दिया गया है, जिससे कि ये पूरा कवर इसको ढक लेता है। तो देखिए, इसको इस तरह से ऊपर की ओर उठा लेंगे और ये बिल्कुल अंदर से देखिए इस तरह से निकल कर ये आ जाता है। अब देखिए, यहाँ पर इसके कुछ कनेक्शन दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये मेन लीड है, ये मेन लीड को हम यहाँ से हटा देंगे, देखिए दोनों वायर इसके। अब यहाँ पर सिर्फ मोटर के ही वायर इसमें बचे हुए हैं, जिसमें एक कॉमन है और 2 कैपेसिटर के वायर हैं। तो अब यहाँ से इसका जो कैपेसिटर वगैरह है ये भी निकालेंगे, और चारों बोल्ट इसकी जो है ये यहाँ से ओपन करेंगे। तो चलिए, थोड़ी सी स्पीड बढ़ाकर मैं इसको जल्दी से निकाल लेता हूँ, जिससे कि आपका कीमती टाइम वेस्ट होने से बच जाए। तो देखिए, सभी बोल्ट इसके खोल कर एक तरफ कर लिए हैं। अब इनकी जो स्टड है ये अंदर की ओर करेंगे, और यहाँ से चारों स्टड इसके बाहर की ओर निकाल लेंगे, देखिए इस तरह से। तो देखिए, चारों स्टड निकल चुके हैं। अब यहाँ से इसकी जो ये कवर हैं दोनों ऊपर नीचे के, इनको यहाँ से हटाना होता है। अब देखिए, ये जो ऊपर वाला कवर है इसके साथ में ये इसका रूटर आ चुका है निकल कर। अब ये देखिए, ये इसके अंदर फंसा हुआ है, क्योंकि इसमें जंग लगा हुआ है, इसलिए ये यहाँ से निकलने वाला नहीं है जब तक हम इसको सैंड पेपर से या रेग माल से, देखिए यहाँ से हम इसको साफ़ नहीं कर लेंगे। तो देखिए, सबसे पहले इसको यहाँ से रेग माल से हमें साफ़ करना है, जिससे कि ये इस पर जो धूल मिट्टी और कार्बन और जो जंग लगा हुआ है देखिए वो साफ़ हो जाएगा। और ये जैसे ही साफ़ हो जाएगा तो ये कवर बहुत आसानी के साथ में यहाँ से निकल कर आ जाएगा। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आती है तो इसकी सबसे पहले जो ये शाफ्ट है इसको अच्छे से रेगमाल से थोड़ा सा घिस लेना है, यानी इसके ऊपर जो कचरा जम जाता है वो मोटा हो जाता है, जिसकी वजह से ये कवर निकलना भारी पड़ जाता है। तो जैसे ही रेगमाल इस पर लगा लेंगे तो ये कवर देखिए बहुत आसानी के साथ में यहाँ से बाहर निकल कर आ जाता है, देखिए इस तरह से। अब देखिए, ये इसका रूटर है, और यहाँ इसकी जो ये शाफ्ट है देखिए इसके अंदर अभी ये बिल्कुल सही है, यानी यहाँ से किसी भी तरह की घिसी हुई ये नहीं दे रही है। तो चलिए, इसको यहाँ पर डालकर देख लेते हैं। तो देखिए, इसमें बिल्कुल भी पिले नहीं है, इसका मतलब ये इसकी जो शाफ्ट है ये भी ठीक है। अब पीछे की ओर से भी डालकर देख लेते हैं, देखिए पीछे वाले कवर में
तो यहाँ पर भी इसमें किसी तरह की कोई प्ले नहीं है। तो यानी इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल इसकी जो शाफ्ट है ये भी सही है और इसके जो बुश हैं वो भी सही है। अब ये आवाज़ें क्यों कर रहा है, देखिए ये इसलिए आवाज़ें कर रहा है क्योंकि इसके अंदर जो ऑयल होता है, देखिए यहाँ इसमें बुश के साइड में एक नमदा लगी हुई होती है जिसको आप कॉटन भी कह सकते हैं। जब वो कॉटन से ऑयल सूख जाता है तो ये बुश बिल्कुल सूखा चलने लगता है, यानी इसके अंदर जो शाफ्ट होती है बुश के अंदर वो सूखी चलने लगती है, जिसकी वजह से ये आवाज़ें निकलती हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, यहीं से हमें इसके अंदर दोनों कवर के अंदर इसमें अच्छे से मोबिल भर देना है। तो यहाँ देखिए मोबिल फिल करने के बाद अब हमें यहाँ स्क्रू ड्राइवर से देखिए इसको इस तरह से जो इसकी नमदा होती है उसमें इस तरह से छेद करने होते हैं, जिससे कि इसका जो ये ऑयल है वो नमदा के अंदर अच्छे से फिल हो जाएगा। अब देखिए हमें इसमें इतना ऑयल भरना है जिससे कि ये जो इसकी नमदा होती है वो इसको अच्छे से सोख सके, यानी इतना नहीं भरना है कि ये बाहर की ओर निकलना शुरू हो जाए। सिर्फ इनमें इतना ऑयल भरना है जिससे कि नमदा के अंदर ही ये भर जाए और वहीं पर ये रुका रहे। अगर ये नीचे की ओर निकलेगा तो ये मोटर पे गिरेगा और मोटर जब चलेगी और उस पर ये बूंद गिरेगी तो ये हो सकता है मोटर को शॉर्ट भी कर सकता है। इसलिए ज़्यादा ऑयल इसमें ना भरें, जितना नमदा ऑयल को पीती है सिर्फ उतनी ही ऑयल इसमें देना है। अब देखिए हमने इसके अंदर ऑयल फिल कर दिया है और इसके बाद अब हमें यहाँ पर इसके जो कवर हैं उसको सबसे पहले नीचे वाला कवर रख लेना है, देखिए इस तरह से। और यहाँ चारों बोल्ट एक लाइन में करने के बाद, यानी जो इसके होल होते हैं बोल्ट लगाने वाले उनको एक लाइन में कर लेना है। और यहाँ पर देखिए थोड़ा मोबिल लगाने के बाद इस रूटर को, यानी इसकी जो शाफ्ट है इसमें हमें थोड़ा मोबिल लगा लेना है। लेकिन रूटर लगाने से पहले हमें इसका जो ये रूटर है ये इस पर जंग लगा हुआ साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए हमें देखिए ये एक ड्रिल मशीन की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके पास ड्रिल मशीन नहीं है तो आप हैमर से भी काम चला सकते हैं। देखिए इस तरह से, जिस तरह से मैंने हैमर ले रखी है और यहाँ पर ये ड्रिल चक इसमें मैंने लगा रखा है। तो यहाँ मैं इससे ड्रिल का भी काम ले लेता हूँ और हैमर का भी काम ले लेता हूँ। तो देखिए इसमें इसको इस तरह से फिट कर लेना है और इसका जो चक नट है देखिए अच्छे से टाइट कर देना है। उसके बाद हमें इसको सप्लाई देनी है, यानी इसका जो प्लग है वो पावर में लगा लेना है और उसको यहाँ पर देखिए चला लेना है। अब यहाँ देखिए हमें एक ज़रूरत पड़ती है एक फाइल की। ये देखिए इस तरह की मेरे पास, आप रेती भी इसको कह सकते हैं और ये फाइल भी आप कह सकते हैं। तो देखिए इसको इस तरह से यहाँ पर इसमें अच्छे से इसको तेज़ से इसको घिस देना है। तो इसका जितना भी कार्बन है और जो भी जंग है वो सब अच्छे से साफ़ हो जाता है। यानी इतना ध्यान रहे कि इसको इतना नहीं रखना है कि ये शॉर्ट हो जाए, इसको सिर्फ इतना घिसना है जिससे कि ये इस पर जो जमा हुआ कार्बन है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। अब देखिए घिसने के बाद इसमें हमें जो रेग माल होता है, देखिए एमरी पेपर भी आप इसको बोल सकते हैं, उसको लेना है और यहाँ अच्छे से इसमें हमें इसको घिस लेना है। तो देखिए ये अब बिल्कुल प्लेन हो जाएगा, देखिए इस तरह से। और ये अब बिल्कुल इसमें लग कर नहीं चलेगा, क्योंकि इससे क्या होता है जब इसके अंदर पिले आ जाती है या बुश कट जाते हैं तो ये इससे टकरा कर चलने लगती है। यानी इसमें जो स्टेटर है ये रोटर उससे टकराने लगता है, जिससे कि ये इसकी जो पत्तियां होती हैं स्टेटर की वो रिंग को खुरदरा कर देती है, जिसकी वजह से ये जब इसको चलाते हैं तो ये स्टेटर से रगड़ कर चलता है और ये आवाज़ें निकालता है। तो एक रीज़न तो देखिए ये था कि जब इसके बुश कट जाते हैं और ये इसका जो रूटर है ये स्टेटर से टकरा कर चलने लगता है तो यहाँ पर भी तरह तरह की आवाज़ें इसमें आनी शुरू हो जाती हैं। और दूसरा रीज़न इसका ये था कि जब इसकी जो नमदा होती है उसका ऑयल सूख जाता है और बुश बिल्कुल सूखा चलने लगता है तो ये तब भी आवाज़ें निकालता है, जैसे कि इस वाली मोटर में प्रॉब्लम थी। यानी इसके बुश शाफ्ट बिल्कुल सही थे और इसका जो नमदा है वो बिल्कुल सूख चुका था, जिसकी वजह से बुश बिल्कुल शाफ्ट के अंदर सूखा चल रहा था और ये इस तरह की भयानक आवाज़ें निकाल रहा था। तो देखिए ये इसके रीज़न होते हैं तरह तरह की आवाज़ें निकलने के। तो इस तरह से अगर आप मिस्त्री हैं तब भी इसको आप ठीक कर सकते हैं, और अगर आप मिस्त्री नहीं हैं तो घर पर भी आप इसको इसी तरह से ठीक कर सकते हैं, यानी बिना किसी खर्चे के आप इसको रिपेयर कर सकते हैं या ठीक कर सकते हैं। अब देखिए मैंने एक ये 2.5 MFD का कैपेसिटर ले लिया है,
जो इसमें कैपेसिटर लगा हुआ था वो बिल्कुल ख़राब था और उसको लगाने पर इसकी स्पीड नहीं आती, तो इसलिए मैंने इसका नया कैपेसिटर भी यहाँ पर चेंज कर दिया है। अब देखिए बारी आ जाती है इसके कैपेसिटर के वायर को ढूंढने की। तो यहाँ पर देखिए सीरीज़ से हम अपने यानी हमारा जो सीरीज़ बोर्ड है उसी से हम ये पता लगा लेंगे कि इसमें कौन सा इसका कॉमन है और कौन सा कैपेसिटर का वायर है। इस पर भी मैंने एक वीडियो अपलोड की हुई है। अगर आप 3 तार में कैपेसिटर के वायर कौन से हैं ये जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत ही आसानी के साथ में ये पता चल जाएगा कि इसमें कॉमन कौन सा है और कैपेसिटर कौन सा है। तो यहाँ पर देखिए हमने सीरीज़ बोर्ड से अपने ये पता लगा लिया है कि इसमें जो ब्लैक वाला वायर है ये कॉमन का वायर है और जो रेड और ब्लू कलर के वायर है ये कैपेसिटर के वायर हैं। तो यहाँ ब्लू और रेड पर हम कैपेसिटर के वायर लगा देंगे और ब्लैक वाले को ऐसे ही छोड़ देंगे क्योंकि ये कॉमन है। अब देखिए सप्लाई का वायर हमें एक कॉमन पर देना है और एक रेड वाले वायर के साथ लेना है जो कि कैपेसिटर के साथ जुड़ा हुआ है। तो यहाँ देखिए इसके राउंड बिल्कुल सीधे आ जाएंगे। अब ब्लू वाले के साथ हम इसको सप्लाई देंगे तो यहाँ इसके राउंड उल्टे चलेंगे। तो कॉमन की यही पहचान है, जब कॉमन का पता हमें चल जाता है तो दोनों तरफ से हमें सप्लाई मिल जाती है। चाहे तो आप मोटर को उल्टा चला सकते हैं और चाहे तो सीधा चला सकते हैं। अगर हमें कॉमन नहीं मिला है तो वहाँ पर मोटर एक तरफ चलेगी और एक तरफ नहीं चलेगी, और कॉमन मिलने पर मोटर उल्टी भी चलेगी और सीधी भी चलेगी। तो अब बारी आ जाती है इसको बॉडी के अंदर फिट कर लेने की। तो देखिए मैंने इसको बॉडी में बिल्कुल फिट कर लिया है, यानी इसका नेट वगैरह और ब्लेड वगैरह सब लगाकर इसको कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए ये इसके मेन सप्लाई है, देखिए जो पीछे वाले कवर के साथ अटैच है। तो यहाँ पर एक सप्लाई का वायर मैं देखिए ब्लैक वाले वायर पर लगाऊंगा कॉमन पर, और दूसरा सप्लाई का जो वायर है वो मैं रेड वाले वायर पर लगा दूंगा, जिससे कि इसकी जो राउंड है वो बिल्कुल क्लॉकवाइज आ जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर इसके ये दोनों वायर अच्छे से कंप्लीट कर इसको अब चलाकर देख लेते हैं, यानी इसका जो सप्लाई है वो देकर इसको देख लेते हैं और इसको यहाँ पर देख लेते हैं कि इसके राउंड अच्छे से आ चुके हैं या नहीं, और ये अब आवाज़ें तो नहीं कर रहा है। तो देखिए इसका प्लग हमने अपने सीरीज़ बोर्ड में लगा लिया है और देखिए अब ये बिना किसी आवाज़ के बहुत अच्छी स्पीड के साथ चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने एग्जॉस्ट फैन को जब उसमें से आवाज़ें निकलनी शुरू हो जाती हैं तो उसको बिना किसी लागत के यानी बिना किसी खर्चे के कैसे ठीक करते हैं, ये सब कुछ हमने बहुत अच्छे से इस वीडियो में जान लिया है और समझ लिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि मैं जैसे ही अपनी नई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको इसका पता चल जाएगा, यानी आपके पास मैसेज आ जाएगा और आप ये जान जाएंगे नई वीडियो अपलोड हो चुकी है। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।